सभी प्रकार की औषधि की जानकारी पाने के लिए अभी सब्सक्राइब और शेयर करें तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार साथियों, आपका श्री धन्वंतरी मेडिकोज में नई ऊर्जा, नए जोश व नई सोच के साथ में आपका हार्दिक स्वागत करती है। आज हम आपको परिचय करवाने जा रहे हैं चित्रक हरित की अवली के बारे में। इसके सेवन के पश्चात पुराने और बार बार होने वाला जुखाम और खांसी के उपचार में इस्तेमाल की जाने वाली बेहतरीन दवा है। आइए विस्तार पूर्वक गुणधर्म के बारे में चर्चा करते हैं। इसमें खांसी, सांस लेने में कठिनाई, पाचन कमजोरी, कृमि रोग, बार बार छींक आना, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस जैसी भयंकर औषधि के लिए बहुत ही असरदारक औषधि है। चलिए जानते हैं इसकी सेवन विधि। इसकी सेवन विधि 4 से 6 ग्राम सुबह शाम भोजन से पश्चात गुनगुने पानी या दूध के साथ इसका सेवन कर सकते हैं। वह गर्भवती महिला को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो इसका कंपोजिशन इस प्रकार है: गुड़, हरड़, आंवला, गिलोय, दशमूल, चित्रकमूल, दालचीनी, तेजपत्ता, त्रिकटु इसके मुख्य घटक इसमें मिलाए जाते हैं। अगर दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी या लगता है कि हमारे लिए ये लाभदायक सिद्ध हो सकती है तो लाइक और कमेंट जरूर करें। आपका हृदय से धन्यवाद। जय श्री बालाजी।